नमस्कार, इंडिया टॉप न्यूज में आपका स्वागत है। एक बार फिर जननायक चंद्रशेखर विश्वविद्यालय बारिश के पानी का तंज झेलने को मजबूर है। खबर उत्तर प्रदेश बलिया से बसंतपुर स्थित सुरहा ताल के समीप स्थित जननायक चंद्रशेखर विश्वविद्यालय के कैंपस में चारों तरफ पानी का जल जमाव है। नतीजन विश्वविद्यालय बेहाल है। कुछ दिन पहले ही मिशन शक्ति 3x0 के तहत कई कार्यक्रमों का आयोजन हुआ और आगामी कुछ दिनों तक चला। वहीं भारी बारिश के कारण जल जमाव से विश्वविद्यालय प्रभावित हो गया है। नतीजन विश्वविद्यालय के मुख्य गेट से लगभग 500 मीटर दूर स्थित प्रशासनिक कार्यालय तक पहुंचने के लिए नाव का इस्तेमाल करना पड़ रहा है। ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। इसके पहले भी बरसात के दिनों में विश्वविद्यालय को इस समस्या से जूझना पड़ा है।